السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. پہلا آن لائن دورہ علمیہ کے تیسرے دن ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں، اہلاً وسہلاً مرحباً بكم، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک دورہ کو ہمارے لیے نافع بنائے اور اس سے زیادہ استفادہ کرنے کی ہمیں توفیق بخشے. محترم سامعین و سامعات، مرکز دارالہدیٰ اڑپی کے اول دن سے یہ خواہش اور تڑپ رہی کہ لوگوں کو دین سے قریب کیا جائے، لوگوں تک دین کی معلومات کو پہنچایا جائے، اور عصر حاضر کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے لوگوں کے سامنے دین کی صحیح ترجمانی کی جائے. اسی خواہش اور تڑپ کا نتیجہ ہے کہ آن لائن دورہ علمیہ کا انعقاد کیا گیا. آن لائن دورہ علمیہ کے سلسلے کا انعقاد کیا گیا، اور جس کا آغاز کتاب التوحید جیسے عظیم کتاب سے کی گئی. اور اسی طرح مرکز نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ کتاب التوحید کے ساتھ ساتھ لوگوں کو عبادات، معاملات، معاشرات، اور اسی طرح فقہ نوازل اور نحو صرف جیسے عظیم فنون پر بھی دروس دیا جائے، اور لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچانے کی کوشش کی جائے، اور لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں، اس کے طرف دھیان دیا جائے. تو لہذا یہ خوشخبری آپ لوگوں تک دی جا رہی ہے کہ انشاءاللہ عنقریب فقہ، عبادات، معاملات جیسے اہم موضوعات پر آن لائن دروس کا انعقاد کیا جائے گا. اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ مرکز سے جڑے رہیں، اور مرکز کے جو دورات آن لائن ہونے والے ہیں اس میں شریک رہیں، اس سے خود استفادہ کریں، اور اپنے اہل و عیال، اپنے دوست احباب کو بھی ترغیب دلائیں کہ وہ ایسے دورات میں شریک ہوں، اس سے اپنے دینی معلومات اضافہ کریں اور اپنے معلومات میں اضافہ کریں. اور اسی طرح آپ سے گزارش ہے کہ جو مرکز کا سوشل اکاؤنٹس ہے، سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہے، جیسے ٹویٹر، فیس بک، اس سے آپ جڑیں. اس سے جڑنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ جو ہے مرکز کے اخبار سے، مرکز کے اعلان سے آپ آگاہ رہیں گے، اور خاص طور سے مرکز کا جو یوٹیوب چینل ہے اس سے آپ ضرور جڑیں، اور آپ خود جڑیں، اپنے دوست احباب کو بھی بولیں کہ اس سے جڑیں، اس کی سبسکرائب کریں. اس لیے کہ یہ وہ چینل ہے جس میں تقریباً 30,000 سے زیادہ مشترکین سبسکرائبر موجود ہیں، اور الحمدللہ اس چینل میں ہر دن 6 ویڈیوز اپلوڈ کیے جاتے ہیں تاکہ لوگ اسے سنیں اور اپنے معلومات میں اضافہ کریں. تو میں آپ لوگوں سے التماس کرتا ہوں کہ آپ اس کو سبسکرائب کریں، اور اسی طرح اپنے دوست احباب کو بھی سبسکرائب کرنے کی ترغیب دلائیں. تو آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مرکز کو تا دم قیامت قائم و دائم رکھے، اسے امت کے لیے نافع اور مبارک بنائے. اب میں مدرس دورہ شیخ سلیمان حفظہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آج کے درس کا آغاز کریں. فلیتفضل مشکورا ماجورا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ ومن والاہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اما بعد. قابل احترام سامعین و سامعات، آج انشاءاللہ آپ کے سامنے
जितना वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें मुयस्सर रखा है उतने वक्त में जितने अबवाब इंशाअल्लाह हो सकते हैं उतने अबवाब की शरह आपके सामने की जाएगी। सबसे पहली बात, मुझे आपके सामने किताब को बताना मेरे लिए मुनासिब है कि सबसे पहले मैं आपको किताब का एक नमूना, एक बाब आपके सामने दिखा दूं ताकि उससे आप अंदाजा हो जाएगा कि किताब तौहीद का मनहज क्या है और फी ही मसाइल जो मैं कल बता रहा था वो उससे क्या मुराद है। तो मैं भी इंशाअल्लाह आपके सामने एक इंशाअल्लाह स्क्रीन ये करूंगा। ये जो आप देख रहे हैं शेखुल इस्लाम मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह यहां पे इस तरह अबवाब बांधते हैं, बाबुल खौफ मिन अश-शिर्क, ये एक हेडिंग आपने लगाया। इस हेडिंग को आप लगा के क्या करते हैं, इससे तौहीद से मुतालिक मसला समझाने की कोशिश करते हैं। अब उस मसले की ताईद के लिए, उसकी तकवीयत के लिए, दलील के तौर पर उस मसले के लिए कुरानी आयात, अहादीस और जरूरत महसूस होने पर सहाबा इकराम के मनहज और सहाबा के बाद आने वाले ताबेईन, तबे ताबेईन वगैरह का, तबे ताबेईन वगैरह के अकवाल का जिक्र करते हैं। और शेख का मनहज ये भी है कि कहीं कहीं किसी हदीस में कोई मुश्किल लफ्ज आ रहा है उसकी शरह करते हैं खुद से। ये भी किताब की एक बड़ी खसूसियत मानी जाती है। यहाँ पे देखें आप, बाबुल खौफ मिन अश-शिर्क हेडिंग बांधा आपने, फिर उसके बाद पुरानी आयत जिक्र कर रहे हैं, इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरका बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका। फिर उसके बाद दूसरी आयत आपने नकल की, वजनुबनी व बनी अन्नाबुदल अस्नाम। उसके बाद देखें हदीस जिक्र कर रहे हैं, अख़वफु मा अख़ाफ़ु अलैकुम अश-शिर्कुल असग़र। फिर उसके बाद यहाँ देखें इब्ने मसूद की एक और हदीस आप लेकर आए, फिर मुस्लिम की रिवायत। उसके बाद आप ये देख रहे हैं फी ही मसाइल, यही फी ही मसाइल है, ये असल फायदे इस्तेमाल करते हैं आप, जो नुसूस हैं, जो अहादीस हैं, जो सहाबा के आसार हैं, उससे ये मसाइल इस्तेमाल करते हैं, फायदे हैं। अलखौफ मिन अश-शिर्क, अन रिया मिन अश-शिर्क, अन्नहु मिन अश-शिर्क अल-असगर, यानी रिया शिर्क असगर का हिस्सा है, शिर्क असगर में से है। इस तरह जो आप देख रहे हैं फायदे जिक्र करते हैं हर बाब। तो सुभान अल्लाह, ये जो फायदे हैं ये भी बहुत अहम है। तो इसी से मुतालिक बात हो रही थी कल, फी ही मसाइल ये शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह के हैं या नहीं है, क्योंकि बाज़ नुस्खों में ये नहीं मिलेगा आपको फी ही मसाइल। तो आप घबराए नहीं, वो हो सकता है कि जिन नुस्खों में आपको ये नहीं मिलेगा, हो सकता है कि उनका एतमाद बसरा में, जब आपने किताब लिखी थी किताब तौहीद बसरा में जब आपने लिखा था, उस वक्त फी ही मसाइल नहीं लिखा था आपने, उसको दाखिल नहीं किया था फी ही मसाइल, सिर्फ पुरानी आयात अहादीस और सहाबा के आसार पर इक्तिफा किया था। लेकिन जब आप हुरैमला आए उसके बाद फी ही मसाइल का आपने इजाफा किया, उसकी तहसीब वगैरह की, इस्तिदराक किया, बाज़ इजाफात को उसमें नकल किया जिसमें फी ही मसाइल है। तो हो सकता है कि जिन नुस्खों में फी ही मसाइल नहीं है, हो सकता है कि वो बसरा वाला नुस्खा उनको मिला हो, उसी को उन्होंने बुनियाद बनाकर किताब तौहीद की तरतीब दी हो। तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह मनहज से मुतालिक मुख्तसरन जो कल की बात थी, मुझे उम्मीद है कि पुख्ता हो चुकी होगी। फिर इंशाअल्लाह मैं दोबारा आता हूँ। जी, तो अभी बिइज़्निल्लाह ताला मैं जो किताब तौहीद का जो सबसे पहला हेडिंग है किताब तौहीद के नाम से, उसको पेश करने से पहले, उसका खुलासा पेश करने से पहले कुछ तमहीदी बातें आपके सामने रखना है। सबसे पहली बात आप याद रखें, ये जो दौरा हमारा मुनाकिद हुआ है, ये दौरे का जो असल मौजू और उन्वान है, वो उन्वान है किताब तौहीद के अबवाब की शरह, किताब तौहीद की शरह नहीं बल्कि किताब तौहीद के अबवाब की शरह और किताब तौहीद के अबवाब का खुलासा। तो इस एतबार से हमारे इस दौरे में किताब तौहीद की हर आयत, हर हदीस, हर सहाबी का असर, इसकी तशरीह आपके सामने नहीं की जाएगी। आप याद रखें, ये जो पुरानी आयत की तफसीर है, हर आयत की तौजीह है, उससे फायदे हासिल होने वाले फायदे हैं, उसका ताल्लुक बाब से क्या है, हदीस का ताल्लुक बाब से क्या है,
तो ये जो तफसीली किताब तौहीद को पढ़ने का जो तरीका है उतनी तफसील आपके सामने नहीं रखा जाएगा इस मौज़े और इस उनवान का, बल्कि इस दौरे का असल मकसूद ये है कि किताब तौहीद के जो हेडिंग है उसका खुलासा क्या है, शॉर्ट में आपके सामने बयान किया जाए, जो कि समझे बहुत ही फायदेमंद आपके लिए साबित होगा ये। और वो जो शरह आपके सामने की जा रही है, अबवाब का जो खुलासा पेश किया जा रहा है, वो अबवाब का खुलासा मुसन्निफ ने जो पुरानी आयात जिक्र की हैं, अहादीस जिक्र की हैं, सहाबा के आसार जो जिक्र किए हैं, उसी की रोशनी में आपके सामने खुलासा बयान किया जा रहा है, अपनी तरफ से नहीं, उसको गौर और खौज से पढ़कर उसमें मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह क्या क्या चीजें वाजह करना चाहते हैं और उसको आपके सामने मुख्तसर अंदाज में पेश किया जा रहा है। तो ये असल दौरे का मौजू है। तो दूसरी बात मुझे आपके सामने तमहीद के तौर पर यह रखना है कि किताब तौहीद के अबवाब को हम जो इंतखाब किए कि इसकी शरह, इसका खुलासा लोगों के सामने आ जाना चाहिए, क्यों हमने इसका इंतखाब किया, क्यों अबवाब की खुलासे को जो है मुंतखब किया, उसके बुनियादी तौर से दो वजूहात हैं। सबसे पहली वजह अहले इल्म एक बहुत बड़ी बात कहते हैं इस किताब के अबवाब के बारे में, इस किताब के अबवाब के बारे में बड़ी शानदार बात कहते हैं फिक्ह शेख इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह फी तबवीबिही व मसाइलिही कमा अन्न फिक्ह इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह फी तबवीबिही व तराजिमिही। बहुत बड़ी बात है, अहले इल्म ये बात कहते हैं, इसका इतराफ करते हैं, इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अलैह की जो फिक्ह है, आपका इल्म है, आपकी जो तौहीद के सिलसिले में मारिफत है या तौहीद के जो मसाइल आप जो समझाना चाहते हैं, वो तौहीद की फिक्ह और मारिफत आपकी आपके हेडिंग्स में झलकती है, आपके अबवाब में झलकती है, आपके जो मसाइल आपने जिक्र किया उसमें झलकती है, यानी आपने उस हेडिंग के जरिए तौहीद की काफी मालूमात दी है गौर करने वालों के लिए। और कहते हैं अहले इल्म बिल्कुल उसी तरह जिस तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैह की फकाहत उनके तराजिमुल अबवाब में झलकती है, उनके जो हेडिंग्स हैं सही बुखारी के अंदर बाब कदा कदा, उसमें जिस तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह की फिक्र झलकती है, उसमें फिक्र के कुनूज पाए जाते हैं, इसी तरह इस किताब के अबवाब के अंदर तौहीद की मारिफत के सिलसिले में, शिर्क की मारिफत के सिलसिले में बहुत ज्यादा खजाने पाए जाते हैं। तो लिहाजा इसलिए इसका इंतखाब किया गया ताकि अबवाब का खुलासा आपके सामने रखकर तौहीद की मारिफत आपको दी जाए, शिर्क की मारिफत दी जाए, और ये दोनों चीजों की मारिफत हर मुसलमान पर जरूरी और वाजिब है ताकि हर मुसलमान अपनी तौहीद को मुकम्मल करके उसको अपना ले और शिर्क को जानकर शिर्क से अपने आप की हिफाजत कर सके। ये पहली वजह है। दूसरी वजह, इस किताब को दीनी मदारिस के अंदर तकरीबन एक साल में पढ़ाई जाती है, एक साल में तकरीबन इस किताब को पढ़ाया जाता है। हमने ये मुनासिब समझा इस किताब का खुलासा क्यों एक साल के बजाय एक महीने में लाया जाए और लोगों को उबताहट भी महसूस नहीं होगी और जो है पॉइंट की शक्ल में बातें आपके सामने रखी जाए, तो मुख्तसर वक्त में मकसूद को हासिल करना, मकसूद को जो असल मकसद है तौहीद की मारिफत और शिर्क की मारिफत उसको आपके सामने रखना मुख्तसर वक्त में, ये दूसरा सबब बना जिसकी बुनियाद पर हमने इस मौजू का इंतखाब किया। दूसरी अहम बात, अभी इंशाअल्लाह किताब का मैं आगाज करने जा रहा हूं, आपके सामने किताब अगर हो तो बहुत अच्छी बात है, जो नोटबुक हमने भेजा है वो बहुत अहम है, आप सभी हजरात से गुजारिश है कि वो नोटबुक प्रिंट आउट निकाल लें, मेरे ख्याल में 70 सफहात की होगी, वो बहुत जरूरी है, उसमें अबवाब लिखे गए हैं, उसमें आप जो हम बोल रहे हैं उसको नोट कर सकते हैं, उसमें अबवाब के नाम भी लिखे गए, मैं यहाँ अलग से नहीं दिखा सकता, वो खामखा मुझे तशवीश होगी उससे, वो नोटबुक आपके सामने रहेगी तो अबवाब भी रहेंगे, उसके नीचे आप पॉइंट्स वगैरह लिख सकते हैं। देखिये आप किताब देखेंगे, सबसे पहले मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखा अपनी किताब में, उसके बाद किताब तौहीद किताब का आगाज किया। तो मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब का आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से किया है, जिसके तीन वजूहात हैं क्यों आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से आगाज किया।
तीन वजूहात हैं। नंबर एक, कुरान मजीद की इक्तिदा करते हुए, कुरान मजीद को उसवा समझकर, कुरान मजीद की इक्तिदा और इत्तिबा करते हुए आपने बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से अपनी किताब का आगाज किया है। आप देख सकते हैं कि कुरान मजीद का जो आगाज है वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम से ही होता है। नंबर दो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की इत्तिबा करते हुए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये रही है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दौर में जो बड़े बड़े बादशाहों को खतूत लिखे, जो रसाइल आप लिखे, जैसे हिरकुल बादशाह है और भी बहुत सारे उमरा और मुलूक थे, उनके नाम आपने रसाइल लिखे, खतूत लिखे, जिसमें आप इस्लाम की दावत देते थे। तो वो जो रसाइल और खतूत होते थे उसमें शुरू में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखते थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से आगाज करते थे। तो इसीलिए शेख उलिस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने नबी की सुन्नत की इक्तिदा और इत्तिबा करते हुए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से आगाज किया। तीसरी वजह यह है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की एक कौली हदीस भी है जिसमें आपने फरमाया, कुल्लु अम्रिन लीबालिन ला युब्तौ फीही बिस्मिल्लाह फहुव अक्ता। आपने फरमाया कि हर वो काम जो काम बिस्मिल्लाह से शुरू ना होता हो, अल्लाह के नाम से शुरू ना हो, वो बेबरकत होता है, बरकत से खाली होता है। अगरचे के इस हदीस पर उलमा इकराम ने कलाम किया है और अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाहि अलैह ने इरवाउल गलील में इस हदीस की मुफस्सल तखरीज करके इसको ज़ईफ करार दिया है, और वल्लाहु आलम सही बात यही है कि यह हदीस साबित नहीं है, लेकिन बाज़ मुहद्दिसीन ने इसको सही करार दिया है, हसन करार दिया है। मुमकिन है शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह के नज़दीक ये हदीस साबित हो, इस हदीस को बुनियाद बनाकर भी उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का इसे आगाज किया। एक सवाल पैदा हो सकता है, सवाल यह है कि शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने क्यों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बाद अल्लाह की हम्द व सना जिक्र नहीं की है? अल्लाह की हम्द व सना क्यों आपने जिक्र नहीं किया? कहने वाला कह सकता है, लोग एतराज करते हैं इस पर, अल्लाह की हम्द व सना भी होना चाहिए किताब के शुरू में, जबकि हदीस भी है इस सिलसिले में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुल्लु अम्रिन ज़िबालिन ला युब्दौ फीही बिहम्दिल्लाह फहुवा अक्ता। जो भी काम अल्लाह की हम्द से शुरू ना हो वो बरकत से खाली होता है। एतराज है, इसके जवाब पांच हैं, पांच तरीके से आप जवाब दे सकते हैं। नंबर एक, किसी भी किताब को शुरू करने का जो असल मकसूद होता है वो मकसूद अल्लाह रब्बुल आलमीन के जिक्र से शुरू किया जाए, अल्लाह के नाम से शुरू किया जाए, अल्लाह की हम्द व सना से शुरू किया। तो जवाब ये, शेख रहमहुल्लाह ने अपनी किताब का आगाज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तारीफ भी मौजूद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम के साथ शुरू करने वाली बात भी है, अर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह, ये सब अल्लाह की तारीफात है, ये अल्लाह का जिक्र है। तो लिहाजा मुअल्लिफ रहमतुल्लाहि अलैह ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह की हम्द व सना देखी, उसी पर इक्तिफा कर लिया, कोई आयत की बात नहीं है, फिर अलग से बयान करने की उतनी जरूरत नहीं थी। ये दूसरा जवाब ये दिया जा सकता है कि शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी जो किताब है किताब तौहीद, इसको आपने रिसाला तसव्वुर किया, रिसाला आपने समझा, जिसे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम रसाइल लिखकर बादशाहों के नाम भेजा करते थे, उसमें सिर्फ आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखते थे, बिल्कुल इसी तरह शेख ने अपनी किताब को रिसाला तसव्वुर किया, रिसाला शुमार किया, इसीलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर इक्तिफा कर लिया। तीसरा जवाब, जो लोग हदीस की बुनियाद पर कहते हैं जो काम अल्लाह की हम्द के साथ ना हो बेबरकत है, आपको मालूम होना चाहिए कि इस हदीस पर भी मुहद्दिसीन का कलाम मौजूद है, बाज़ मुहद्दिसीन इसको ज़ईफ़ करार देते हैं। हो सकता है कि शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह के नज़दीक ये हदीस साबित ना हो, इसीलिए इसकी बुनियाद पर उन्होंने अमल करना मुनासिब न समझा। इसी तरह चौथा जवाब, अगर मान लें बाज़ मुहद्दिसीन ने उस हदीस को सही करार दिया है, अगर मान लें कि वह हदीस सही है, तब भी उस हदीस के अंदर ये हुक्म नहीं दिया गया कि अल्लाह की हम्द व सना अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम ये लिखना वाजिब, ऐसा कोई उसमें हुक्म नहीं है। अहले इल्म जवाब देते हैं कि एक आदमी जब किताब शुरू करता है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लिख दिया, उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह सिर्फ जबान से पढ़ ले, वो ना लिखे,
तब भी उस हदीस पर उसका अमल हो गया। तो इसकी रोशनी में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाही अलैह से हमारा इतने बड़े जलीलुल कदर आलिम दीन है, हुस्न ज़न यही है कि आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखने के बाद अल्लाह की हमदला यानी अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह ये अपनी जबान से अदा किया हो, लिखा नहीं है लेकिन अदा किया, यही हुस्न ज़न है। ये चौथा जवाब आप दे सकते हैं। पांचवा जवाब इस सिलसिले में याद रखें, अब्दुल रहमान बिन हसन अल शेख जो किताब तौहीद के शारे हैं फतहुल मजीद जो मारूफ शरा है, उसमें उन्होंने एक बात ये लिखी है कि मुझे मुअल्लिफ़ किताब का एक ऐसा नुस्खा मिला है जिस नुस्खे में अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह ये लिखा हुआ था। अगर इस नुस्खे की बुनियाद पर हम ये मान लें तो फिर इख्तिलाफ खत्म हो जाएगा, ये पूरे के पूरे जवाब देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अल्बत्ता ये इल्मी बात है लेकिन वल्लाहु आलम मेरे नजदीक सही बात यही है कि मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से सिर्फ आगाज किया है, हमदला आपने जिक्र नहीं किया है, अब्दुल रहमान बिन हसन अल शेख रहमतुल्लाहि अलैह ने जिक्र किया, लेकिन उसके अलावा बहुत सारे ऐसे नुस्खे मिलेंगे जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम इसका जिक्र नहीं मिलता। ये पहली वजह है। दूसरी वजह, आप नुस्खों में देखेंगे बहुत इख्तलाफ पाएंगे, किसी ने अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम लिखा है, किसी ने अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, तो सेगों के अंदर इख्तलाफ मिलेगा। तो जब सेगों के अंदर इख्तलाफ हो तो किस पर एतमाद किया जाए? तो इसकी बुनियाद पर वल्लाहु आलम आप मजीद तहकीक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप तहकीक करने की सलाहियत रखते हैं तो वैसे कोई बड़ी बात नहीं है, इल्मी बात है, लेकिन वल्लाहु आलम शेख ने सिर्फ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पर इक्तिफा किया है। उसके बाद हम आते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की मुख्तसर शरह पर। बिस्मिल्लाह, देखिए जहां कहीं भी बिस्मिल्लाह आता है हदीस की किताबों में, सलफ़ सालेहीन की किताबों में, याद रखें बिस्मिल्लाह के बाद एक फेल को, गालिबन इंग्लिश में वर्ब कहते हैं उसको, तो एक फेल को महजूफ माना जाता है। एक फेल को मिसाल देकर समझाता हूं, एक फेल को महजूफ माना जाता है वो भी बिस्मिल्लाह के बाद। जैसे आप खाने बैठे हुए हैं, आपको बिस्मिल्लाह कहना है तो आप बिस्मिल्लाह कहकर खाना शुरू करते हैं, लेकिन असल इबारत ये होती है बिस्मिल्लाह आकुल, मैं अल्लाह की मदद से अल्लाह के नाम से खाना खा रहा हूँ। आप वजू कर रहे हैं, वजू करते वक्त बिस्मिल्लाह कहना है तो आप बिस्मिल्लाह कहकर वजू शुरू करते हैं। क्या मतलब होता है उसका? बिस्मिल्लाह अतवद्दू, जो काम के लिए जो फेल मुनासिब है वो फेल को महसूफ मान लिया जाता है। तो शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने जो बिस्मिल्लाह कहा तो इसके बाद एक फेल महसूफ होगा। क्या फेल? बिस्मिल्लाह उअल्लिफु या बिस्मिल्लाह अक्तुबु, मैं अल्लाह की मदद के साथ अल्लाह के नाम से ये किताब लिखने जा रहा हूं। ये बात आप ज़हन में रखें। सवाल ये है कि बिस्मिल्लाह के बाद ही क्यों उसको हज़फ माना जाए? बिस्मिल्लाह से पहले भी तो मान सकते हैं, बिस्मिल्लाह से पहले भी तो मान सकते हैं, लेकिन बिस्मिल्लाह के बाद ही क्यों? अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने इसका बेहतरीन जवाब ये दिया, अगर हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से पहले मानेंगे तो फिर अल्लाह के जिक्र से शुरू होने वाली बात नहीं रह जाएगी। उससे पहले हमने एक फेल को हज़फ मान लिया तो अल्लाह के नाम से जो शुरू करने वाली बात है वो बात उसमें नहीं रह जाएगी, बिस्मिल्लाह बाद में आ जाएगी आपके हज़फ अब महजूफ मानने की वजह से। तो इसीलिए मुनासिब यही है कि बिस्मिल्लाह के बाद ही माना जाए ताकि शुरू हो दिल के एतिकाद के साथ, दिल की नीयत से भी, जबान के इकरार से भी, अल्लाह के जिक्र से ही शुरू हो कोई भी काम। इसीलिए इसमें पैगाम दिया गया, कोई भी किताब लिख रहा है, रिसाला लिख रहा है, उसके लिए ये अदब सिखाया गया कि वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से ही शुरू करे। उसके बाद अल्लाह, ये अल्लाह जो है लफ्ज़ जलाला इसको कहते हैं, लफ्ज़ जलाला अल्लाह, अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहिमहुल्लाह के बकौल इलाह से मुश्तक है, इलाह से मुश्तक है, जिसका माना है हकीकी माबूद, सच्चा माबूद, इबादत का सच्चा मुस्तहिक, सच्ची मुस्तहिक ज़ात अल्लाह बोलते हैं। इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का असर बास शारही ने किताब ने ये नकल किया है, हुवल्लज़ी यख्लुकुहु कुल्लु शैइन वयअबुदुहु कुल्लु खल्क, अल्लाह का माना ऐसी ज़ात जिस ज़ात की इबादत दुनिया की सारी मखलूक करती है, दुनिया की सारी मखलूक
जितनी भी मखलूकत है आसमानों में सब सब जो है अल्लाह ताला की इबादत करती है, सारी की सारी मखलूकत अल्लाह रब्बुल आलमीन की ही इबादत करती है। तो ये माना हुआ अल्लाह का, और ये अल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के जितने भी नाम हैं, जितने भी सिफात हैं, उसका एक जामे करीमा है, उसका एक जामे लफ्ज है जिसको लफ्ज जलाला कहा जाता है। अर्रहमान रहीम, अर्रहमान से मुराद इंतहाई रहम करने वाला, बे इंतहा रहम करने वाला, जिसकी रहमत का अंदाजा ना हम लगा सकते आप लगा सकते, बे इंतहा रहम करने वाला, दुनिया में भी रहम करने वाला, आखिरत के दिन भी रहम करने वाला। दुनिया में जितने भी लोग पाए जाते हैं, चाहे मुसलमान हो, गैर मुसलमान हो, यहूदी हो, नसरानी हो, दीगर मखलूकात हो, सब पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत है। ये रहमान का मतलब है, इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान में कहा वरहमतुहु वसिअत कुल्ल शय, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत सारी चीजों को घेरे हुए है। दूसरी अर्रहीम, और ये रहमान का जो लफ्ज है ये सिर्फ अल्लाह ताला के लिए खास है। उसके बाद अर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अर्रहीम भी, अर्रहीम का माना भी अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम है जिसका माना है रहम करने वाला, बहुत ज्यादा रहम करने वाला। लेकिन रहीम की रहमत मोमिनों के लिए खास है, रहमान की रहमत सबके लिए आम है। रहीम की रहमत मोमिनों के लिए खास है, अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वकाना बिल मुमिनीना रहीम, अल्लाह रब्बुल आलमीन मोमिनों पर रहम करने वाला है, तो रहीम की रहमत मोमिनों के साथ खास है। अब उसके बाद देखें आप किताब तौहीद, किताब ये कतब यक्तुब से एक किताब है, ये मज़र है, मज़र हासिल मज़र, तो कतब यक्तुब इसका माना है जमा करना, किसी भी चीज को, किसी भी मालूमात को एक जगह जमा करने को कतब यक्तुब कहा जाता है। ठीक है, कतब फलान, फलाने लिखा, मतलब ये है कि उसने किसी मौजू से मुताल्लिक एक मालूमात को एक जगह जमा कर दिया, तो जमा करने का माना आता है कतब यक्तुब का, असल माना अरबी जुबान। तो यहां पे हम देखेंगे किताब अत्तौहीद, तो इसका माना यह होगा कि शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाहि अलैह की ये ऐसी किताब है किताब अत्तौहीद, जिसमें उन्होंने तौहीद के मालूमात को जमा कर दिया, तौहीद के मालूमात को मुस्तकिल तौर पर जमा कर दिया। अत्तौहीद, ये अत्तौहीद का लुगवी और इस्तिलाही माना क्या है? तौहीद का माना लुगवी तौर पर, लुगत में अरबी जुबान में क्या माना आता है उसका? तौहीद का वहदा, यवहिदु तौहीदन, इसका माना आता है एक जानना, एक मानना, एक होने का अकीदा रखना, ये लुगवी एतबार से। जब हम शरीयत में उसका माना देखते हैं तो उसका माना, उसका मफहूम मुख्तसर ये है, उसकी तारीफ, उसकी तारीफ मुख्तसर ये है, इफरादुल्लाहि तआला बिमा यख्तसु बिही, इफरादुल्लाह तआला बिमा यख्तसु बिही मिन उलूहियतिही व रुबूबियतिही व अस्माइही व सिफातिही। तो आपको इतना भी याद रहे इफरादुल्लाह तआला बिमा यख्तसु बिही, तो आपके पास समझ ले तौहीद की तारीफ आपको याद है सही मान, ये मिन उलूहियतिही व रुबूबियतिही व अस्माइही व सिफातिही उसकी तशरीह, ये उसकी मजीद वजाहत है। तो उर्दू में क्या माना होता है इसका? अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ जो चीजें खास हैं उस सिलसिले में अल्लाह ताला को एक जानना, एक मानना, एक होने का अकीदा रखना, यह है तौहीद की तारीफ। तौहीद की अकसाम क्या है? तौहीद के तीन अकसाम, नंबर एक तौहीद रुबूबियत, नंबर दो तौहीद अस्मा व सिफात, नंबर तीन तौहीद उलूहियत। ये तौहीद के तीन अकसाम है जिसकी तफसील मुख्तसरन आपके सामने आएगी। और मेरे जहन से एक बात निकल चुकी थी, किताब तौहीद जो किताब है ये शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहिमहुल्लाह ने जो आपकी अपनी किताब में अबवाब मुनाकिद की है, बाब बाब जिसे आपने देखा, क्या ये भी बाब है या बाब नहीं है? समझ रहे? तो इसमें दो राय उलमा की आपको मिलेंगी। सबसे पहली राय ये मिलेगी कि ये भी दीगर अबवाब की तरह एक बाब है, दीगर अबवाब की तरह ये एक बाब है। उनकी दलील क्या है? उनकी दलील ये है कि देखो जिस तरह मोहम्मद बिन वहाब रहमतुल्लाह ने दूसरे अबवाब में फीही मसाइल का जिक्र किया है फवाइद, उसी तरह इस किताब में भी जिक्र किया, तो ये भी एक बाब हो गया, ये उनकी दलील है।
दूसरी उलमा की राय ये है, दूसरे किस्म की उलमा की उलमा ये कहते हैं कि नहीं नहीं किताबुत तौहीद ये बाब नहीं है, किताबुत तौहीद मदखल है, मुकद्दमा है, तमहीद है, बाब नहीं है। इनकी दलील क्या है जो लोग कहते हैं कि बाब नहीं है? ये कहते हैं मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने अपनी किताब को अबवाब में तकसीम किया है, किताबों में तकसीम नहीं किया। आप इसके अलावा कहीं भी किताब में दिखा दें किताब फला आपने किताब कदा आपने जिक्र किया, नहीं किया, सब जगह बाप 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 मिलेगा आपको, लेकिन एक जगह आपको किताब मिलेगा। तो वो कहते हैं कि शेखुल इस्लाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने जो किताब तौहीद के तहत आयात और आसार जिक्र किए हैं उसके रोशनी में और अबवाब की तकसीम की रोशनी में ये बात समझ में आती है कि किताब तौहीद बाब नहीं है बल्कि मदखल है। मदखल, मदखल का मतलब आपके सामने सबसे पहले तौहीद की मारिफत के सिलसिले में एक खाका दिया जा रहा है, पहले खल्फिया दिया जा रहा है, बैकग्राउंड दिया जा रहा है, देखो ये तौहीद की अकसाम है, तौहीद की ये तारीफ है, यानी इख्तिसार के साथ इस किताब तौहीद के पहले हेडिंग में मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने अपनी पूरी किताब का खुलासा जिक्र किया, पूरी किताब का खुलासा। मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ ये बात कहूंगा, पूरा खुलासा अपनी किताब का सिर्फ इस बात में मिलेगा, लेकिन मुजमलन मिलेगा, तफसीलन में मुजमलन आपने इसमें जिक्र किया, इसीलिए इसको मदखल के तौर पर जिक्र किया ताकि सबसे पहले आप इजमाली तौर पर तौहीद और शिर्क की मारिफत जान लें, फिर उसके बाद आप तफसीली तौर पर निकले किताब में और तफसीली तौर पर मसाइल जानने की कोशिश करें। तो ये जो दूसरे उलमा की राय है यही सबसे ज्यादा अभी राय समझ में आती है कि किताब तौहीद मदखल है, बात नहीं है। जो लोग जो उलमा कहते हैं कि नहीं फी मसाइल जिक्र किया है ना, तो उसका जवाब ये है जब शेख ने किताब तौहीद के बाद नुसूस जिक्र किए हैं, अहादीस जिक्र किए हैं, तो फिर आसार जिक्र किए हैं, तो फिर उसके तो फायदे जिक्र करना होगा ना, तो इसीलिए उन्होंने जब नुसूस जिक्र कर दिया है तो उसकी वजह से उन्होंने फायदे जिक्र कर दिए, उससे ये बात लाजिम नहीं आती कि वो बाप की तरह से। तो ये बात ज्यादा कभी नजर आती है कि ये मदखल है। इसी तरह आप सुलेमान बिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब का नुस्खा आप देखेंगे, उसमें आप नंबर एक नहीं मिलेगा किताब तौहीद, मुकद्दमतुल किताब इस तरह मिलेगा और भी दूसरे नुस्खों में ऐसे ही मिलेगा। तो बहर कैफ ये जो किताब तौहीद है 66 अबवाब इसमें और एक जो है मदखल है, इस तरह ये अबवाब की तादाद बनती है। तो माजरत चाहता हूँ, पहले से ये नुक्ता मेरे जहन से निकल गया था। तो मैं कह रहा था तौहीद के जो तीन अकसाम हैं वो तीन अकसाम जो उलमा ने जिक्र किया है अपनी किताबों में वो खुद से उन्होंने जिक्र नहीं किया है बल्कि कुरान मजीद को उन्होंने पढ़ा, कुरान मजीद की आयात को पढ़ा, उसकी रोशनी में, उसके इस्तिकरा की रोशनी में, दिरासे की रोशनी में उन्होंने तौहीद के तीन अकसाम जिक्र किए हैं। और याद रखिए तौहीद की कोई चौथी किस्म नहीं मिलेगी आप, अगर कोई चौथी किस्म बताता है या तो वो उसी से निकली हुई रहेगी तीनों किस्मों से, या फिर ऐसी किस्म रहेगी जिसका कोई असल नहीं रहेगी। तो तौहीद की तीन ही किस्में हैं, ये बात आप सहन दिमाग में रखें। और ये उलमाए कराम ने कुरान मजीद से आयात से इस्तिंबात किया है। कुरान मजीद की एक आयत है जिसमें तीनों अक्साम मिलेंगे आपको, रब्बुस समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा फअबुदुहु वस्तबिर लिइबादतिही। तो इसमें देखो तौहीद के तीनों किस्मों का जिक्र है, रब्बुस समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा तौहीद रुबूबियत, फअबुदुहु तौहीद उलूहियत, रब्बुस समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा फअबुदुहु, उसके बाद जो है हल तअलमु लहु समीअ, अल्लाह ताला ने आगे कहा हल तअलमु लहु समीअ, ये तौहीद अस्मा और सिफात की दलील। तो मेरे कहे तफसील में जाने की जरूरत नहीं है, कुरान मजीद के आयात के इस्तिकरा से ये तकसीम हुई है। मैं इसके बाद आपके सामने जो बात कहने जा रहा हूँ तौहीद के जो अकसाम हैं सबसे पहले हम उसको जान लेते हैं बिल-इख्तिसार। ये थोड़ा बाब तफसीली जा रहा है हमारा, उसके बाद के जो अबवाब आएंगे इंशाअल्लाह तो वो इंशाअल्लाह मुख्तसर ही आएंगे और बिइज़्निल्लाह ताला हम वक्त पे ख़त्म करने की पूरी कोशिश करेंगे जो दिन हमको मिले हैं। तौहीद के अकसाम में सबसे पहली किस्म तौहीद रुबूबियत। तौहीद रुबूबियत की तारीफ क्या है? इफ़रादुल्लाह ताला बिअफ़आलिही, इफ़रादुल्लाह ताला बिअफ़आलिही, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसके अपने कामों में उसको एक जानना, एक मानना, एक होने का अकीदा। इफ़रादुल्लाह ताला बिअफ़आलिही, उसके काम, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन पैदा करने वाला है वही पैदा करने वाला है मखलूकात को, जैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन की ही मिल्कियत है पूरी आसमान और जमीन जितनी भी मखलूकात है उसी की मिल्कियत है, और इसी तरह आप देखेंगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ही है जो लोगों को जिंदा करता है, जो लोगों को मारता है,
और पूरे दुनिया और आसमान और जमीन का सिस्टम चला रहा है, निजाम चला रहा है, तदबीर कर रहा है उसने। तो इफरादुल्लाह तआला बिअफ़आलिही, अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसके कामों में एक जानना, एक होने का अकीदा रखना, ये तौहीद रुबूबियत। दूसरी बात, तौहीद रुबूबियत का किसी ने इनकार नहीं किया है, तौहीद रुबूबियत का किसी ने इनकार नहीं किया। हत्ता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो कुफार पाए जाते थे, मुशरिकीन थे, उन्होंने वो भी एतराफ करते थे कि हकीकत में रब अल्लाह ताला ही है, पैदा करने वाला वही है, नफा और नुकसान वही देने वाला है और औलाद देने वाला वही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के कामों के सिलसिले में जो तौहीद रुबूबियत है उसका ईमान था, उनका ईमान उस पर था, उसको मानते थे। लेकिन बहुत कम लोग ऐसे मिलेंगे आपको जिन्होंने तौहीद रुबूबियत का इनकार किया, जिसमें सबसे पहले फिरौन है। फिरौन ने तौहीद रुबूबियत का भी इनकार किया, लेकिन याद रखें फिरौन ने जो इनकार किया तौहीद रुबूबियत का, वो तकब्बुर की वजह से, अनाद की वजह से, सरकशी की वजह से उसने इनकार किया। वरना अपने दिल से वो खुद जानता था कि हकीकत में रब मैं नहीं हूँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रब है, लेकिन उसने तकब्बुर अनाद के तौर पर वो चीज जाहिर की। दूसरे लोग कौन है? मजूस, मजूसी है। मजूसी भी तौहीद रुबूबियत का इनकार करते हैं, कहते हैं कि जो है उनके अकीदे के मुताबिक खालिक दो हैं, एक नूर वाला खालिक है, दूसरा तारीकी वाला खालिक। तो गोया इन्होंने भी तौहीद रुबूबियत का इनकार किया। बड़े कहे बहुत कम ऐसे मिलेंगे जिन्होंने तौहीद रुबूबियत का इनकार किया है, वरना सब मानते थे तौहीद रुबूबियत। दूसरी बात आपके सामने कहना चाहूंगा तौहीद रुबूबियत के सिलसिले में, अगर कोई मुसलमान तौहीद रुबूबियत का इकरार कर ले, उसके बारे में सही अकीदा रख ले, लेकिन तौहीद उलूहियत को अपनी जिंदगी में ना लाए, तो सिर्फ तौहीद रुबूबियत के इकरार की वजह से, उसको मान लेने की वजह से कोई मुसलमान नहीं हो सकता, कोई मुवाहिद नहीं हो सकता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुफारे मक्का तौहीद रुबूबियत को मानते थे, उसके बावजूद कुरान ने उनको काफिर कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको काफिर कहा, समझ रहे हैं? तो ये दो बुनियादी बातें इस सिलसिले में हम और आपके जहन व दिमाग में होना चाहिए। दूसरी किस्म तौहीद अस्मा और सिफात है। तौहीद अस्मा और सिफात का माना ये है, इफरादुल्लाह तआला बिअस्माइही अलहुस्ना व सिफातिही अलउला। افراد الله تعالى باسماءه الحسنى وصفاته العلى। الله رب العالمين उसके जो अच्छे अच्छे कमाल दर्जे के नाम है और उसके कमाल दर्जे यानी ऊंचे कैटेगरी के जो ऊंची क्वालिटी के जो उसके नाम है, जो उसके सिफात हैं, उन अस्मा और सिफात के सिलसिले में अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक जानना, एक मानना, एक होने का अकीदा। यानी अल्लाह ताला के जो अच्छे अच्छे नाम हैं, जो अल्लाह ताला के अच्छे अच्छे सिफात हैं कमाल दर्जे, वो क्वालिटी अल्लाह के अलावा किसी और में नहीं आ सकती, ये हमारे दिल में अकीदा होना चाहिए। यही है अस्मा और सिफात पर ईमान लाने का मतलब, और अस्मा और सिफात की ये तारीफ है। अस्मा और सिफात के सिलसिले में जो खुलासा है, समझ लें अस्मा और सिफात के दो अरकान, दो अरकान अगर आपके पास हैं तो आपने सही मानों में अस्मा और सिफात की तौहीद को समझा, उस पर ईमान लाया। अगर दोनों में से किसी एक में खलल आए तो आपकी तौहीद अस्मा और सिफात में खलल पैदा होगा। सबसे पहली चीज अल इस्बात, साबित करना, मैं बाद में बताऊंगा अल इस्बात। दूसरी चीज अन नफी, नफी करना, इनकार करना, नफी करना। ये दो चीजें हैं, ये दो अरकान हैं अस्मा और सिफात की तौहीद की, तौहीद अस्मा और सिफात। इस बात साबित करने का क्या मतलब है? मतलब ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी किताब कुरान मजीद में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो भी नामों को साबित किया है, अल्लाह ताला के जो भी सिफात को साबित किया है, उसको हम साबित करेंगे। अल्लाह रहमान है, अल्लाह रहमान है। अल्लाह रहीम है, अल्लाह ने कहा, हम कहेंगे अल्लाह रहीम, समझ रहे हैं? तो हम कहेंगे अल्लाह रहम करने वाला है, अल्लाह कदीर है, कुदरत रखने वाला है। तो ये साबित करेंगे हम जिन नामों को अल्लाह और उसके रसूल ने साबित किया है, लेकिन हम उसका इनकार नहीं करेंगे, उसको हेर फेर नहीं करेंगे, उसके माने की ताबील नहीं करेंगे, उसकी कैफियत नहीं बयान करेंगे हम। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया वहुवा समीउल बसीर, अल्लाह ताला समी है, बसीर है। इस आयत में अल्लाह ताला ने अपने लिए अस्मा और सिफात को साबित किया। और दूसरी चीज मैंने कहा नफी, नफी करना। नफी करने का क्या मतलब है?
पहला मतलब ये है कि हम इस बात का अकीदा रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अस्मा और सिफात में मखलूकात के मुशाबे नहीं, अल्लाह ताला का कोई भी नाम मखलूक के मुशाबे नहीं है। मिसाल के तौर पर अल्लाह सुनता है, हम भी सुनते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के हमारी तरह सुनता है बिल्कुल भी नहीं, हरगिज भी नहीं। अल्लाह ताला इससे बिल्कुल पाक है, साफ है अल्लाह ताला, क्योंकि अल्लाह ताला सातों आसमान पर अर्श पे मुस्तवी होने के बावजूद हमारी दुआओं को सुनता है। हमारे कान इतने कमजोर हैं कि जो है दूर कोई बैठा है तो हेडफोन की जरूरत, हेडफोन का सहारा लेना, इसका माइक का सहारा लेना पड़ता है। मिसाल के जरिए मैं समझा रहा हूँ। तो अल्लाह ताला के नाम और सिफात मखलूकात के मुशाबे नहीं है, नहीं हो सकते, वो क्वालिटी मखलूकात में नहीं आ सकती, ये नफी मुशाबे नहीं है हम कहते हैं। और दूसरी चीज ये है कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जिन सिफात की नफी की है, जिन सिफात को ये कहा कि नहीं, हम भी कहेंगे कि नहीं। जैसे अल्लाह ताला ने कहा इन्नल्लाहा ला यज़लिमुन नासा मिस्काला ज़र्रा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़ालिम नहीं, अल्लाह आजिज नहीं, हम कहेंगे बिल्कुल अल्लाह आजिज नहीं, अल्लाह ज़ालिम नहीं। लेकिन जिस सिफत की भी हम नफी करते हैं, हम कहते हैं कि अल्लाह जालिम नहीं है, उसके ऑपोजिट कौन सी सिफत है, उसके ऑपोजिट में जुल्म का ऑपोजिट क्या है, इंसाफ, अदल। तो अल्लाह ताला के लिए जब हम ये कहते हैं कि अल्लाह जालिम नहीं है, तो हम साथ में ये भी साबित करेंगे कि अल्लाह अदल है, अल्लाह अदल की सिफत से मुत्तसिफ है, अल्लाह इंसाफ करने वाला है। अल्लाह आजिज नहीं है, मतलब अल्लाह ताला कादिर है, कुदरत रखने वाला है। तो ये है अस्मा और सिफात को साबित करने का तरीका, उसका माना। इसीलिए अल्लाह ने कहा लैस कमिथलिही शय, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरह कोई भी नहीं उसके अस्मा और सिफात। तो देखें ये अस्मा और सिफात है। और तीसरे नंबर पर हम आएंगे तौहीद उलूहियत। तौहीद उलूहियत, तौहीद उलूहियत क्या है? तौहीद उलूहियत इसकी तारीफ है, तीसरी किस्म तौहीद की, इफ़रादुल्लाह तबारक व तआला बिल इबाद, अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसकी इबादत में, इबादत की जितने भी अकसाम हैं उन तमाम के तमाम अकसाम में अल्लाह रब्बुल आलमीन को एक जानना, एक मानना, एक होने का अकीदा रखना और सारी इबादतों को उसी के लिए खास करना, यह है तौहीद उलूहियत की तारीफ, इफ़रादुल्लाह तआला बिल इबाद। इसी को कलिमे तौहीद कहा जाता है, ला इलाहा इल्लल्लाह, यही है ला इलाहा इल्लल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह का माना क्या है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई भी हकीकी माबूद नहीं है। हम कहते हैं माबूद नहीं है, ये गलत है। सही क्या है इसमें? हकीकी माबूद नहीं है, सच्चा माबूद नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही हकीकी माबूद है, सच्चा माबूद है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, अल्लाह ताला ही सच्चा माबूद है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير, के अल्लाह रब्बुल आलमीन ही सच्चा और हकीकी माबूद है। अल्लाह के अलावा जिन लोगों को भी पूजा जाता है, चाहे फरिश्तों को पूजा जा रहा है, अंबिया को पूजा जा रहा है, सालिहीन को पूजा जा रहा है, पत्थर को, दरख्तों को, जानवरों को, ये सब कुछ बातिल है, ये सब कुछ बातिल माबूद है, माबूदान बातिला है जिनकी कोई हकीकत नहीं, कभी इबादत के मुस्तहिक नहीं बन सकते। वअन्नल्लाहा हुवल अलीयुल कबीर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही अली है और कबीर है। तौहीद उलूहियत के सिलसिले में ये माना आप समझेंगे तो समझ लें कि आपने सही माना समझा है। इस सिलसिले में बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह की गलत तफसीर बयान करते हैं। मैं कुछ तफसीरें आपके सामने जिक्र करता हूं जो सब के सब बातिल है, गलत है, किताबुल्लाह सुन्नत रसूल के खिलाफ है। नंबर एक, पहली तफसीरें की जाती है ला इलाहा इल्लल्लाह की, ला खालिक वला राज़िक इल्लल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई पैदा करने वाला नहीं है, कोई रिस्क देने वाला नहीं, ये बातिल तफसीर है। अगर इस तफसीर को ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसीर शुमार कर लिया जाए तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मौजूद कुफ्फार मक्का सब मुसलमान हो जाएंगे, वल इयाज़ु बिल्लाह, सब मुसलमान हो जाएंगे, क्योंकि वो मानते थे कि अल्लाह खालिक है, राज़िक। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का ये माना बिल्कुल बेबुनियाद है, गलत है। दूसरी तफसीरें की जाती है गलत, ला हाकिमा इल्लल्लाह, ला हाकिमा इल्लल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही असल हाकिम है, ये भी ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसीर नहीं है, ये भी बातिल तफसीर है। हम जरूर कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही हाकिम है, ये तौहीद उलूहियत का एक हिस्सा है, तौहीद उलूहियत में ये दाखिल एक हिस्सा आएगा,
लेकिन यही ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब और माने के तौर पर समझाना ये बिल्कुल गलत बात है। तीसरी तफसीर की जाती है इखराज अल यकीन अल फासिद मिन अल क़ल्ब व इदखाल अल यकीन अस सहीह फी ذات الله تعالى इदखाल अल यकीन अल फासिद इखराज अल यकीन अल फासिद मिन अल क़ल्ब व इदखाल अल यकीन अस सहीह फी ذات الله। इसका तर्जुमा करूंगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। खुलासा ये है, ये जो तफसीर है ये मुतसव्विफा की तफसीर है। इस तफसीर से मुराद इस इबारत से वो क्या चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन नौज़ुबिल्लाह सब लोगों में उतर जाता है। हुलूल का अकीदा जिसे हम कहते हैं अहले इल्म के बकौल यहूदो नसारा से बदतर अकीदा है। तो ये हुलूल का जो अकीदा है कि अल्लाह ताला हर जगह है, हर इंसान के पास है, नौज़ुबिल्लाह ज़ालिक जानवरों में भी पाया जाता है, दरख्त वल इयाज़ु बिल्लाह अल्लाह ताला पाक है इन तमाम चीजों से, ये जो तफसीर तसव्वुफ की तरफ से की जाती है ये भी बातिल है, बेबुनियाद है। अगर इस तफसीर को ला इलाहा इल्लल्लाह की तफसीर मान लिया जाए तो फिर दुनिया के अंदर शिर्क शिर्क नहीं रह जाएगा, शिर्क नहीं रह जाएगा। कोई भी आदमी किसी दरख्त के सामने झुक रहा है तो उनके अकीदे के मुताबिक नौज़ुबिल्लाह अल्लाह उसमें है, तो फिर शिर्क कहाँ कर रहा है, अल्लाह ताला को ही मान रहा है, अल्लाह के सामने ही सजदा कर रहा है। तो ये नुकता आप जहन में रखें, ये बेकार की ताबीरात हैं और गलत तफसीर है। चौथी तफसीर ये की जाती है बस मुतकल्लिमीन की तरफ से अल-क़ादिर अल-इख्तिरा या अल-क़ादिर अल-इख्तिरा, मखलूकात को वजूद बख्शने वाली जात अल्लाह ताला की, ये तफसीर की जाती है ला इलाहा इल्लल्लाह। ये भी बातिल तफसीर है, ये तो रुबूबियत का हिस्सा है, तौहीद उलूहियत की तारीफ नहीं हुई है, ये तो रुबूबियत की तारीफ हुई। और पांचवें नंबर पर आमतौर से मुसलमान इसमें मुलव्वस हैं, आमतौर से ला माबूद इल्लल्लाह ये कहते हैं, ला माबूद इल्लल्लाह भाई ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या माना है, बोलते हैं अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। ये गलत माना है, जबान पे भी आप नहीं लाना चाहिए, इसकी तौहीद का मामला है। आप अपनी जबान से इस तरह बोले ला माबूद बिहक इल्लल्लाह के अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, सच्चा माबूद नहीं। सिर्फ आप कहें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं तो फिर आपकी बात गलत ठहरेगी। क्यों ठहरेगी? क्योंकि बहुत सारे दूसरे माबूदाने बातिला भी हैं। तो हम ये कहेंगे कि सच्चा माबूद है तो फिर वो सारे के सारे माबूदाने बातिला उस एक लफ्ज से खत्म हो जाएंगे। तो ये कुछ गलत तफसीरें थी। मैं अपनी बात मुकम्मल करके तौहीद उलूहियत की इंशाल्लाह बात खत्म कर दूंगा। तौहीद उलूहियत के सिलसिले में एक अहम बात, एक अहम नोट आप ये भी याद रखें, तौहीद उलूहियत के दो अरकान बुनियादी तौर से दो अरकान है। नंबर एक अल इस्बात, नंबर दो अन नफी। पहला ये है कि पहला जो रुकन है नफी है, नफी करना, इनकार करना। दूसरा रुकन है साबित करना। क्या मतलब इनकार? किस बात का इनकार करना? ला इलाहा अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं है, ये इनकार हम कर रहे हैं, किसी को हम माबूद नहीं समझ रहे, हम इनकार कर रहे हैं। ये पहला रुकन है और ये रुकन हम और आपके जबानों पे अकीदे में आना बहुत जरूरी है। दूसरा रुकन साबित करना, हम क्या साबित करेंगे? इल्लल्लाह के अल्लाह रब्बुल आलमीन ही सच्चा और हकीकी माबूद है, हम जो साबित कर रहे हैं। यही दो रुकन हैं। अगर ये दो रुकन हमारे तौहीद उलूहियत के अंदर है तो समझ गए हमारे तौहीद उलूहियत सही है। अगर दो अरकान में से किसी रुकन में खलल आता है तो फिर तौहीद उलूहियत में खलल आ जाएगा। अल्लाह ने कुरान में फरमाया فَمَنْ يَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى के जो आदमी तागूत का इनकार कर दे और अल्लाह पर ईमान लाए, हकीकत में उसने इस्लाम को मजबूती से थाम लिया। अब माबूदाने बातिला का जब हम इनकार करते हैं तो कैसे हम इनकार करेंगे? तीन बातें आप याद रखें। हम सबसे पहले माबूदाने बातिला के सिलसिले में बुग्ज रखें, दिल में नफरत रखें कि ये माबूदाने बातिला सही मानों में माबूद नहीं हो सकते और उनके सिलसिले में नफरत होना चाहिए हमको, पहली बात बुग्ज होना चाहिए, और दूसरा इनकार होना चाहिए, और तीसरी बात उन माबूदाने बातिला से बचना चाहिए, उन माबूदाने बातिला की परस्तिश से बचना चाहिए। जब हम इल्लल्लाह कहते हैं कि अल्लाह ताला ही सच्चा माबूद है तो वहां भी तीन चीजों के साथ आप इसको साबित करें। सबसे पहली चीज आप ईमान रखें अपने दिल से कि अल्लाह वाकई मानों में सच्चा माबूद है, और दूसरा उससे मोहब्बत करें, उससे सच्ची मोहब्बत करें, और तीसरा उसके तकाजों पर अमल करें। आप वही उलूहियत जब हम कहते हैं अल्लाह माबूद है सही मानों में, उसकी इबादत करें, उसकी इताअत और फरमाबरदारी करें। तो ये चीजें थी।
तो अला कुल्ले हाल अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाहि अलैह ने बड़ी मुख्तसर अल्फाज में ये बात कही है, मैं इबारत आपके सामने नकल कर रहा हूँ। दो अरकान के सिलसिले में कहते हैं अन्नफ़ियुल महदु लैसा तौहीदन, अन्नफ़ियुल महदु लैसा तौहीदन, सिर्फ हम नफी करेंगे माबूदान बातिला नहीं है इबादत के, तब हमारी तौहीद मुकम्मल नहीं होगी। कहते हैं आगे वकज़ालिकल इस्बातु बिदून नफ़, हम कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही सच्चा माबूद है, सिर्फ इतना हम कहें कि खामोश हो जाए या सिर्फ इतने बात का अकीदा रखें, और माबूदान बातिला जो इबादत के मुस्तहिक नहीं है उसका अकीदा ना हो तो फिर ये अधूरी तौहीद हो जाएगी, ये तौहीद नहीं होगी हमारी। आगे कहते हैं फला यकूनु तौहीदु इल्ला मुतज़म्मिनन लिन्नफ़ वल इस्बात, हकीकत में तौहीद तब जाकर मुकम्मल हो सकती है जिस तौहीद के अंदर नफी भी हो इस बात भी हो। उसके बाद एक लफ्ज में कहते हैं वहादा वह हकीकत तौहीद, यही दर हकीकत में तौहीद की हकीकत है। तो ये तौहीद उलूहियत के सिलसिले में, बल्कि तौहीद के अक्साम के सिलसिले में बुनियादी बातें आई। अकुल हाल इस बाब का खुलासा और भी कुछ निकात की शक्ल में बाकी रह गया है। मैंने कहा कि ये जो किताब तौहीद है पूरे किताब का समझ में खुलासा है, इसीलिए थोड़ा तफसील जा रहा है। इंशाअल्लाह ताला कल से हम लोग इस किताब में कुछ और निकात हैं उसको बयान करके इंशाअल्लाह बड़ी तेजी के साथ हम आगे बढ़ेंगे। जो आगे आने वाले बाब हैं इतने तफसील नहीं है, इंशाअल्लाह मुख्तसर वक्त वो खत्म हो जाएंगे। रब्बुल जलाल से दुआ है कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को तौहीद की मारिफत हासिल करके और उसको अपनाने और उसके तकाजों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको शिर्क से और हर किस्म के शिर्क के वसाइल से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। इख्तिताम में मजलिस की दुआ पढ़ते जाएं। सुभानकल्लाहुम्मा।